फ्रेंड्स, वेलकम टू इंडियन नेचुरल मेडिको। आज हम बताने जा रहे हैं काली खांसी के उपचार के बारे में। सबसे पहले मक्का के बीज निकाले हुए भुट्टे को जलाकर राख बना ले। यह राख 1 से 2 ग्राम तक की मात्रा में शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार चटाने से काली खांसी में आराम होता है।